नाले बकरी भज गई। मैं लिया फड़ के। अरविंद आप ब्रेड लैन चलिए, बकरी तो भज गई। हाँ अश्विन चलो। हाँ अश्विन मेरे पास पॉलीथिन भी है। ये लो अंकल पैसे, मुझे अच्छे से ब्रेड बना कर दो। अंकल जल्दी जल्दी ब्रेड बना दो। अरविंद चलो, हमारे ब्रेड रेडी हो गए। अरविंद तू पीछे बैठ, मैं चलाऊंगी। अश्विन तू ब्रेड देख देंगी, फिर दादी कुत्तू तैनू। नहीं अरविंद मैं नहीं देखती, मैं चला लूंगी। ले दादी ब्रेड ले आई।